जय श्री राम भाई लोग। ये पेड़ पिंकी श्रीवास्तव के नाम से लगा रहे हैं जो हमें फॉलो किया हुआ है। जय श्री राम गाइस, ये पेड़ विवेक कुमार के नाम से लग रहा है जिन्होंने हमें फॉलो किया है। जय श्री राम भाई लोग, मैं एक पेड़ लगाने जा रहा हूँ। जय श्री राम दोस्तों, ये पेड़ हमारे अंकित श्रीवास्तव भाई की तरफ से लग रहे हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब किया है।